आज मैं छुट्टी जा रहा हूँ और मैं 1 हफ्ते के लिए छुट्टी जा रहा हूँ। मेरा हेल्पर थोड़ा बहुत मशीन चला लेता है, उसी को देकर मैं मशीन जा रहा हूँ आज। इतने बड़े रेगिस्तान में मशीन अकेले अकेले चलाएगा हेल्पर मेरा। देखिए, देखिए ये रेगिस्तान देखिए, उधर समंदर, वो जो दिखाई दे रहा है उधर वो समंदर है। हाँ, देखिए चारों तरफ पहाड़ ही पहाड़ है, देख लीजिए भाई साहब। देखिए, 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 ये सब देखिए चारों तरफ पहाड़ ही पहाड़ है, देखिए। देखिए, यहाँ मेरा हेल्पर अकेले मशीन चलाएगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, सपोर्ट करिए हमारा।